धूप तप रही थी। हवा में धूल और पसीने की गंध घुली हुई थी। एक बूढ़े आदमी के चेहरे पर झुर्रियां थीं, लेकिन आंखों में थी अटूट जिद की लौ। गांव वाले कहते थे, माधो, तू पागल हो गया है, अकेला पहाड़ खोदेगा। माधो बस मुस्कुराता, चुपचाप अपना टूटा हुआ फावड़ा उठाता और चल पड़ता पहाड़ की ओर। सामने खड़ा था पहाड़, ठोस, अडिग, जैसे उसकी हिम्मत का मजाक उड़ा रहा हो। हर सुबह सूरज उगने से पहले वो निकल पड़ता। फावड़े की हर चोट के साथ पत्थर की गूंज हवा में फैल जाती। उसके हाथों से खून बहता, पर वो रुकता नहीं। उस खून की हर बूंद मिट्टी में गिरकर जैसे एक वादा बन जाती, मैं रास्ता बनाऊंगा। उसकी आंखों में नींद नहीं थी, सिर्फ एक सपना, गांव तक पहुंचने वाला रास्ता जो दुनिया से उसे जोड़ेगा। रातें लंबी थीं, बारिश कई बार सब मिटा देती, मिट्टी, गड्ढे, उम्मीदें सब बह जाती। मगर अगली सुबह माधो फिर उठता, फावड़ा फिर चलाता। उसके शरीर पर चोटें थीं, पर मन अब भी अडिग था। कई बार लगता पहाड़ हंस रहा है उस पर, लेकिन वो हर बार उस हंसी को चुनौती समझकर और गहराई से खोदता। साल बीत गए, लोग भूल चुके थे उस पागल किसान को। फिर एक सुबह पहाड़ के आर पार से पहली धूप आई। मिट्टी के बीच एक रास्ता चमक उठा, वो रास्ता जिसे किसी मशीन ने नहीं, इंसान की जिद ने बनाया था। माधव वहां खड़ा था, आंखों में चमक और होठों पर थकी हुई लेकिन विजयी मुस्कान। अब लोग कहते हैं उसके पास कुछ नहीं था, पर उसकी चाहत मशीनों से भारी थी। और जब भी हवा उस रास्ते से गुजरती है, लगता है जैसे वो माधो की आवाज में कह रही हो, अगर दिल सच्चा हो तो पत्थर भी रास्ता बन जाते हैं।